बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। राधावर कृष्ण चंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय श्री राधे कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंद गोप कुमाराय गोविंदाय नमो नमः। गोविंदाय नमो नमः। बोले श्री गणेश भगवान की जय हो। राम लखन दो बंधु बर रूप शील बल धामो मख राख्यो सब साखे जुग जिते असुर संग्राम। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। हे राम और लक्ष्मण दोनों श्रेष्ठ भाई रूपशील और बल के धाम हैं। सारा जगत इस बालक का बात का साक्षी है कि इन्होंने युद्ध में असुरों को जीतकर मेरे यज्ञ की रक्षा की है। मुनि तब चरण देखी कह राऊ कही न सकऊं निज पुण्य प्रभाव। सुंदर श्याम गौर दो भ्राता आनंद हूं के आनंद दाता। राजा ने कहा हे मुनि आपके चरणों के दर्शन कर मैं अपना पुण्य प्रभाव कह नहीं सकता। ये सुंदर श्याम और गौर वर्ण के दोनों भाई आनंद को भी आनंद देने वाले हैं। इनके प्रीति परस परिपावने कही न जाए मन भाव सुहावने। सुनहु नाथ कहे मुदित विदेहु ब्रह्म जीव इव साज स्नेहु। इनकी आपस की प्रीति बड़े पवित्र है, सुहावनी है, वो मन को बहुत भाती है, पर वाणी से कही नहीं जा सकती। विधेय है। जनक जी आनंदित होकर कहते हैं, हे नाथ सुनिए, ब्रह्म और जीव की तरह इनमें स्वाभाविक प्रेम है। पुनि पुनि प्रभु ही चितब नर नाहु पुलक गात उर अधिक उछाहु। मुनि प्रशंसिनाय पद सीसु चले लवाई नगर अवनीसु। राजा बार बार प्रभु को देखते हैं, दृष्टि वहां से हटना ही नहीं चाहती। प्रेम से शरीर पुलकित हो रहा है और हृदय में बड़ा उत्साह है। फिर उनकी प्रशंसा करके और उनके चरणों में सिर नवाकर राजा उन्हें नगर में लिवा चले। सुंदर सुद सदन सुखद सब काला तहाँ बासुले दीन भुआला। करी पूजा सब विधि से बुकाई चले उलवाए। करी पूजा सब विधि से बुकाई गयो राव गृह विदा कराई। एक सुंदर महल जो सब समय सभी ऋतुओं में सुखदायक था, वो राजा ने उन्हें ले जाकर ठहराया। तदंतर सब प्रकार से पूजा और सेवा करके राजा विदा मांगकर अपने घर चले गए। मंगल भवन मंगल हारी द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। एक सुंदर महल जो सब समय सभी ऋतुओं में सुखदायक। ऋषि संग रघुवंश मणि करे भोजन विश्राम बैठे प्रभु भ्राता सहित दिवस रहा भर जाम। मंगल भवन मंगल हारी द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। लखन हृदय लाल सा विशेषी जाय जनकपुर आई देखी। प्रभु भय बहुरी मुनि सहस कुचाहे प्रकटन काहे मन है मुस्काहे। लक्ष्मण जी के हृदय में विशेष लालसा है कि जाकर जनकपुर देखावे, परंतु प्रभु श्री रामचंद्र जी का डर है और फिर मुनि से भी सकुचाते हैं, इसलिए प्रकट में कुछ नहीं कहते, मन ही मन मुस्का रहे हैं। राम अनुज मन की गति जाने
भगत बछलता ही हुलसानी, परम विनीत सकुच मुस्काई, बोले गुरु अनुशासन पाए। अंतर्यामी श्री रामचंद्र जी ने छोटे भाई के मन की दशा जान ली। तब उनके हृदय में भक्त वत्सलता उमड़ आई। वे गुरु की आज्ञा पाकर बहुत ही विनय के साथ सकुचाते हुए मुस्काकर बोले, नाथ लखनपुर देखन चाहे, प्रभु सकोच डर प्रगट न काहे, जोराउर अनुसायसु में पावो, नगर दिखाए तुरत ले आवो। हे नाथ, लक्ष्मण नगर देखना चाहते हैं, किंतु प्रभु आपके डर और संकोच के कारण स्पष्ट नहीं कहते। यदि आपकी आज्ञा पाऊं तो मैं इनको नगर दिखलाकर तुरंत ही वापस ले आऊं। सुनि मुनि सुकहा बचन सप्रीति, कसन राम तुम राखहु नीति, धर्म से तु पालक तुम ताता, प्रेम विवश सेवक सुख दाता। यह सुनकर मुनीश्वर विश्वामित्र जी ने प्रेम सहित वचन कहे, हे राम, तुम नीति की रक्षा कैसे न करोगे? हे तात, तुम धर्म की मर्यादा का पालन करने वाले हो और प्रेम के वशीभूत होकर सेवकों को सुख देने वाले हो। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी, जाय देखिया बहु नगरु, सुख निधान दो भाई, करहु सुफल सबके नयन, सुंदर बदनु दिखाए, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। मुनिपद, सुख के निधान दोनों भाई, जाकर नगर देखाओ, अपने सुंदर मुख दिखलाकर सब नगर निवासियों को नेत्रों को सफल करो। मुनिपद कमल बंदे दो भ्राता, चले लोक लोचन सुखदाता, बालक वृंद देखे अति शोभा, लगे संग लोचन मनु लोभा। सब लोगों के नेत्रों को सुख देने वाले दोनों भाई मुनि के चरण कमलों की वंदना करके चले। बालकों के झुंड इनके सौंदर्य की अत्यंत शोभा देखकर साथ लग गए। उनके नेत्र और मन इनकी माधुरी पर लुभा गए। पीतो बसन परिकर कटिभा था, चारु चाप सर सोहत था, हे राम तन अनुहरत सुचंदन खोरी, श्यामल गात मनोहर जूरी। दोनों भाइयों के पीले रंग के वस्त्र हैं, कमर के पीले दुपट्टे में तरकस बंधे हैं, हाथों में सुंदर धनुष बाण सुशोभित है। श्याम और गौरवर्ण के शरीरों के अनुकूल अर्थात सिर पर जिस रंग का चंदन अधिक फैवे उसी रंग के सुंदर चंदन की खोर लगी है। सांवरे और गोरे रंग की मनोहर जोड़ी है। केहरी कंधर बाहु विशाला, अति रुचिर नाग मणिमाला, हे राम सुभग सोन सर सिरुहलोचन, बदन मयंक ताप त्रयमोचन। सिंह के समान पुष्ट गर्दन, गले का पिछला भाग है, विशाल भुजाएं, चौड़ी छाती पर अत्यंत सुंदर गजमुक्ता की माला है, सुंदर लाल कमल के समान नेत्र हैं, तीनों तापों से छुड़ाने वाला चंद्रमा के समान मुख है। कानन कनक फूल छवि देहि, चितवत चितहि चोर जनु लेहि, हे राम चितवन चारो भ्रकुटि बरु बांकी, तिलक रेख शोभा जनु चाकी। कानों में सोने के कर्ण फूल अत्यंत शोभा दे रहे हैं और देखते ही देखने
देखने वाले चित्त को मानो चुरा लेते हैं। उनकी चितवन दृष्टि बड़ी मनोहर है और भौहें तिरछी एवं सुंदर है। माथे पर तिलक की रेखाएं ऐसी सुंदर है मानो मूर्तिमती शोभा पर मोहर लगा दी गई हो। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। रुचिर चौतनी सुभग सुभग सिर, चेमेचक कुंचित केसु रामा, मेचक कुंचित केस। नखसिक सुंदर बंधु दो, शोभा सकल सुदेश। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। सिर पर सुंदर चौकोनी टोपियां दिए हैं, काले और घुंघराले वाले हैं। दोनों भाई नख से लेकर इस शिखा तक एड़ी से चोटी तक सुंदर है और सारी शोभा जहां जैसी होनी जैसी चाहिए वैसी ही है। देखन नगर भूप सुत आए, समाचार पुरवासिन पाए। धाये धाम काम सब त्यागी, मनहु रंक निधि लूटन लागे। जब पूर्ववासियों ने समाचार पाया कि दोनों राजकुमार नगर देखने के लिए आए हैं, तब वे सब बार बार घर बार और सब काम काज छोड़कर जैसे दौड़े मानो दरिद्री धन का खजाना लूटने दौड़े हों। निरख सहज सुंदर दो भाई, होए सुखी लोचन फल पाए। हे राम जुगती भवन झरोख लागी, निरखहि राम रूप अनुरागी। स्वभाव ही से सुंदर दोनों भाइयों को देखकर वे लोग नेत्रों का फल पाकर सुखी हो रहे हैं। युवती स्त्रियां घर के झरोखों से लगी हुई प्रेम से श्री रामचंद्र जी के रूप को देख रही हैं। काहे परस पर बचन सप्रीति, सखीन कोटि काम छवि जीती। हे राम सुर नर असुर नाग मुनि माही, शोभासी कहूँ सुनियति नाही। हे राम वे आपस में बड़े प्रेम से बातें कर रहे हैं। सखी इन्होंने करोड़ों कामदेवों की छवि को जीत लिया है। देवता मनुष्य सुर नाग और मुनियों में ऐसी शोभा तो कहीं सुनने में भी नहीं आती। विष्णु चारि भुज विधि मुख चारी, विकट बेस मुख पंच पुरारी। हे राम अपर देव वस कौन आही, यह छवि सखी पटतरिय काही। भगवान विष्णु के 4 भुजाएं हैं, ब्रह्मा जी के 4 मुख हैं, शिव जी का विकट भयानक वेश है और उनके 5 मुख हैं। हे सखी दूसरा देवता भी कोई ऐसा नहीं है जिसके हाथ इस छवि की उपमा दी जाए। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। बय किशोर सुषमा सदन, श्याम गौर सुख धाम हो रामा, श्याम गौर सुख धाम। अंग अंग पर बारियहि, कोटि कोटि सतकाम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। इनकी किशोर अवस्था है, ये सुंदरता के घर सांवले और गोरे रंग के तथा मुख के धाम हैं। इनके अंग अंग पर करोड़ों अरबों कामदेवों को निछावर कर देना चाहिए। कहु सखी यस को तनुधारी, जो न मोहे रूप निहारी। कौस प्रेम बोली मृदुबानी, जो मैं सुना सो सुनहु सयानी। हे सखी भला कहो तो ऐसा कौन शरीरधारी होगा जो इस रूप को देखकर मोहित न हो जाए
अर्थात यह रूप जड़ चेतन सबको मोहित करने वाला है। तब कोई दूसरी सखी प्रेम सहित कोमल वाणी से बोली, हे सयाने, मैंने जो सुना है उसे सुनो। ये दो दशरथ के ढोटा, बाल मरालन के कलिजोटा, मुनि कौशिक मख के रखवारे, जिन रन अजिर निशाचर मारे। ये दोनों राजकुमार महाराज दशरथ जी के पुत्र हैं। बाल राजहंसों का सा सुंदर जोड़ा है। ये मुन विश्वामित्र के यज्ञ की रक्षा करने वाले हैं। इन्होंने युद्ध के मैदान में राक्षसों को मारा है। श्याम गात कल कंज बिलोचन, जो मारीच सुभुज मधुमोचन, कौसल्या सुत सो सुख खाने, नाम राम धनु सायक पाने। श्याम शरीर और सुंदर कमल जैसा नेत्र है, कमल जैसे नेत्र है, जो मारीच और सुबाहु के मधु को चूर करने वाले हैं और सुख की खान है, और जो हाथ में धनुष बाण लिए हुए वे कौशल्या जी के पुत्र हैं। इनका नाम राम है। गौर किशोर बेसुबर काछे, कर सर चाप राम के पाछे, लक्ष्मण राम लक्ष्मण नाम राम, लक्ष्मण नाम राम लघु भ्राता, सुन सखिता सुमित्रा माता। जिनका रंग गोरा है और किशोर अवस्था है, और जो सुंदर वेश बनाए हैं, हाथ में धनुष बाण लिए, जिन श्री राम जी के पीछे पीछे चल रहे हैं, वे इनके छोटे भाई, उनका नाम लक्ष्मण है। सखी सुनो, उनकी माता सुमित्रा है। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी, विप्र काजु कर बंधु दो, मग मुनि बधू धारी, आए देखन चाप मख, सुनि हर्षि सब नारे, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दोनों भाई ब्राह्मण विश्वामित्र का काम करके और रास्ते में मुनि गौतम की स्त्री अहिल्या का उद्धार करके यहाँ धनुष यज्ञ देखने आए हैं। सुनकर सब स्त्रियां प्रसन्न हुई। देखी राम छवि को एक कहाई, जोगो जान की ये बरुआई। देखी राम छवि को एक कहाई, जोगो जान की ये बरुआई। जो ते सखी नहीं देख नर नाऊ, पन प्रण परिहरे हठि करे विवाह। श्री रामचंद्र जी की छवि देखकर कोई एक दूसरी सखी कहने लगी, यह वर जानकी जी के योग्य है। सखी, यदि कहीं राजा इन्हें देख ले तो प्रतिज्ञा छोड़कर हठ पूर्वक इन्हीं से विवाह कर देंगे। को कहा ये भूपति पहचाने, मुनि समेत सादर सन्माने। सखी परंतु प्रण राउन तजई, विधि बस हठी अविवेक ही भजई। किसी ने कहा, राजा ने इन्हें पहचान लिया है और मुनि के सहित इनका आदर पूर्वक सम्मान किया है, परंतु हे सखी, राजा अपना प्रण नहीं छोड़ता। वो होनहार के वशीभूत होकर हठ पूर्वक अविवेक का ही आश्रय लिए किया है। परंतु हे सखी, राजा अपना प्रण नहीं छोड़ता। वो होनहार के वशीभूत होकर हठ पूर्वक अविवेक का ही आश्रय लिए हुए हैं। प्रण पर अड़े रहने की मूर्खता नहीं छोड़ता। को कहा जो भल आए विधाता, सब कहा सुनिय उचित फलदाता। तो जान के मिले ही बरिए हो, नाहिन आली यहाँ संदेह।
कोई कहती है यदि विधाता भले हैं और सुना जाता है कि वे सबको उचित फल देते हैं, तो जानकी जी को यही वर मिलेगा है सखी, इसमें संदेह नहीं है। जो विधि बस वस बनई संजोगु, तो कृत कृत्य हो ही सब लोगु। सखी हमरे आरती तिताते, कबहु या वही यही नाते। जो देव योग से ऐसा संयोग बन जाए तो हम सब लोग कृतार्थ हो जाए है सखी। मेरे तो इसी से इतनी अधिक आतुरता हो रही है कि इसी नाते कभी ये यहाँ आएंगे। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजीर बिहारी। नाही तो हम कहूँ सुनहु सकीन, कहूँ दर्शन दूरी। यह संकट तब होय जब पुण्य पुरा कृत भूरि। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजीर बिहारी। बोली अपर नहीं तो विवाह न हुआ तो यह सखी सुनो, हमको इनके दर्शन दुर्लभ है। संयोग तभी हो सकता जब हमारे पूर्व जन्मों के बहुत पुण्य हो। बोली अपर कहे हो सखिनी का, यह विवाह अति हित सभी का। को कहा शंकर चाप कठोरा, ये श्यामल मृदुगात किशोरा। दूसरी ने कहा है सखी तुमने बहुत अच्छा कहा, इस विवाह से सभी का परम हित है। किसी ने कहा शंकर जी का धनुष कठोर है और ये सांवले राजकुमार कोमल शरीर के बालक हैं। सब असमंजस आए सयाने, यह सुनी अपर कहे मृदुबाने। सखी ने कहा को अस कही, बड़ प्रभाव देखत लगुआई। ये सयाने सब असमंजस ही है। यह सुनकर दूसरी सखी कोमल वाणी से कहने लगी, हे सखी इनके संबंध में कोई कोई ऐसा कहते हैं कि ये देखने में छोटे हैं पर इनका प्रभाव बहुत बड़ा है। परसी जासु पद पंकज धूरी, तजे अहिल्या कृतयुग भूरी। राम सिया राम जय जय राम राम। सो की रही बिनु शिव धनु तोरे, यह प्रतीति परिहरी न भोरे। राम सिया राम जय जय राम। जिनके चरण कमलों की धूलि का स्पर्श पाकर अहिल्या तर गई, जिसने बड़ा भारी पाप किया था वे क्या शिव जी का धनुष बिना तोड़े रहेंगे। इस विश्वास को भूल कर भी नहीं छोड़ना चाहिए। जय बिरंची रची सिय सवारी, सोय सांवरो बरु रचे बिचारी। राम सिया राम सिया राम।